हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ लेकर आई हूँ खांसी के घरेलू उपचार। सर्दियों का मौसम स्टार्ट होने वाला है और बहुत सारे बच्चों और बूढ़ों को ये प्रॉब्लम हो जाती है। खांसी एक बार लग जाए तो पीछा ही नहीं छोड़ती है। आज मैं आपके साथ बहुत ही अच्छा नुस्खा लेकर आई हूँ जो लेते एक दिन में ही आपको असर दिखाई देने लगेगा और ये नुस्खा बच्चों से लेकर बूढ़ों तक अपना सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं आज का घरेलू उपचार। आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना, और आगे भी ऐसी वीडियो मेरी आती रहती हैं। बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करना। हाँ जी फ्रेंड्स, हमको एक अदरक का टुकड़ा चाहिए। अब हमने उसको अच्छे से छील लेना है। डस्ट उसके अंदर बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल बहुत अच्छे से हमने साफ़ कर लेना है। अदरक तो खांसी के लिए रामबाण है और सर्दियों में तो वैसे भी हम अदरक जितना हो सकता है हम खाते ही हैं ना। देखो हमारा अदरक बहुत अच्छे से मैंने छील लिया है। अब इसके हम टुकड़े कर लेंगे। आप टुकड़े इसके गोल भी कर सकते हो और अगर आप लंबे भी रखना चाहते हो वो भी रख सकते हो। अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग आपने इनके पीसेज कर लेने हैं। हमारे पीसेज हो गए हैं। अब हमें 8 से 10 काली मिर्च और 7 से 8 लौंग चाहिए फूल वाले। मैंने गैस का फ्लेम मीडियम करके तवे को गर्म कर लिया है और जो मैंने पीस काटे हैं अदरक के वो मैं इस पर डाल दूंगी। उसको गर्म करूंगी और मैं साथ के साथ जब थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो इसको पलटा दूंगी हाथ से। आप चमचे की मदद से भी आप इसको पलटा सकते हो। थोड़ा हम इसको सेक लगने देंगे। जब हमें लगे कि हमारा अदरक गर्म हो चुका है, इसको सेक लग गया है, तब हम इसको एक साइड पे करके हम काली मिर्च और लौंग तवे पर डाल देंगे। देख लीजिए मैंने अदरक को एक साइड कर दिया है। उसको भी साथ में सेक लगता रहेगा और मैं काली मिर्च और लौंग भी मैंने डाल दिए हैं। मैं सभी को धीरे धीरे हिलाती जाऊंगी। हमने काली मिर्च और लौंग को पूरा अच्छे तरह से भून लेना है। इसको रेड कर लेना है। एंड जब काले हो जाएंगे ना, कलर चेंज हो जाएगा इनका, हमें पता लग जाएगा। बस धीरे धीरे चलाते हुए हमें इन सभी को भून लेना है। हमने अदरक को इसलिए साइड पर किया है ताकि जो ये गर्म रह सके, ठंडा ना हो। अब मैं अदरक को चलाते हुए एक साइड करके इसको मैं निकाल लूँगी। मेरे लौंग भी भून चुके हैं। लौंग और काली मिर्च देखो बिल्कुल बहुत अच्छे से ये लाल हो गए हैं। अब मैं इनको भी साइड पर निकाल लूँगी। देखिए एक बर्तन में मैंने काली मिर्च और लौंग को निकाल लिया है और एक में अदरक के पीसेज मैंने ले लिए हैं। अगर आप जे 22 से 50 साल के बड़ों को दे रहे हो या 15 से 16 से लेकर 25 साल के जवान को दे रहे हो तो वो तो ऐसे 1-2 काली मिर्च, लौंग और अदरक का पीस मुंह में डालकर चबा चबा कर खाएं। बहुत उनको इसका फ़ायदा होगा। अगर आप दे रहे हो छोटे बच्चे को 6 महीने से लेकर 6 से 7 महीने से स्टार्ट बच्चे को है ना, जब उसको खांसी होती है तब आपने इसको काली मिर्च और लौंग को ऐसे पीस लेना है। बिल्कुल महीन कर लेना है इसको पीस कर। देखिए काली मिर्च और लौंग बिल्कुल मैंने पीस लिए, बिल्कुल महीन हो चुके हैं। और अब मैं अदरक के टुकड़ों को भी अच्छे तरह से पीस लूँगी, इनका पेस्ट बना लूँगी। देखिए मैंने अदरक को भी अच्छे से पीस लिया और अब इसका मैं चमच की सहायता से इसका रस निकाल लूँगी। दबा दबा कर रस निकाल लूँगी। मुझसे रस नहीं निकल रहा था। मैंने अपने हस्बैंड को कहा था, वो रस निकाल के दे रहे हैं मुझे। अब देखिए ये हमने 2 चुटकी लेना है। अगर हम 6 महीने से लेकर 1 साल के बच्चे को दे रहे हो तो 2 चुटकी हमने लेना है ये वाला पाउडर काली मिर्च और लौंग का। और 1 चम्मच मैं शहद ले रही हूँ। ये मेरे पास शहद बहुत पुराना शहद है, बहुत अच्छा शहद है, मैंने बहुत अच्छे से संभाल कर रखा है।
शहद हो सके तो हमने अच्छे वाला ही लेना है, जितना हो सके पुराने से पुराना शहद लेना है। अब बहुत सी मिलावट भी होने लगी है शहद में, है ना। देखिए इसका पेस्ट बन चुका है। बस 2 चुटकी हमने लेना है काली मिर्च और लौंग का पाउडर। 1 चम्मच हमने शहद लिया है और हम ऐसे उंगली की सहायता से बच्चे को मुंह में थोड़ा थोड़ा करके डाल सकते हैं। वो बहुत अच्छे से इसको धीरे धीरे खा लेगा। तो अगर हम ये दे रहे हैं 1 साल से बड़े बच्चे को, तो हमने इसमें आधा चम्मच अदरक का रस मिला लेना है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए बहुत अच्छे से मैं मिक्स कर रही हूँ। और चम्मच का तीसरा हिस्सा हमने बच्चे को देना है। 1 साल से लेकर 1.5 साल के बच्चे तक या 2 साल के बच्चे को, जितने बड़े बच्चे को दे रहे हो। अगर हम दे रहे हैं 3 से ऊपर के बच्चे को, 3 से मान लो 3 से 5 या 6 साल के बच्चे को दे रहे हैं, तो हमने इसमें आधा चम्मच आधा चम्मच अदरक का रस और ऐड कर लेना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है। और दिन में बच्चे को 2 से 3 बार, जितनी बार भी अब हमको पता चले भी उसको खांसी हो रही है, बिल्कुल भी रुक नहीं रही है, तो थोड़ा थोड़ा करके बच्चे को देते जाना है। उसको कहना भी आप धीरे धीरे इसको चाट कर खाए तो बहुत अच्छा होगा। उनकी खांसी को 1 दिन में ही बहुत फ़र्क पड़ना शुरू हो जाएगा। मैंने ये नुस्खा अपनाया हुआ है। मेरी बेटी को खांसी हो गई थी बहुत ज़्यादा, बहुत मेडिसिन दी थी मैंने, बट उसको कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा था। और मैंने ये उपचार उसके लिए किया, अब वो बिल्कुल ठीक हो चुकी है। उसको 1 दिन में ही बहुत अच्छे से, मैं क्या कहूँ, 1 दिन में उसकी खांसी बिल्कुल 80% तक ठीक हो चुकी थी। मैंने सोचा मैं आपके साथ भी ये उपचार शेयर कर दूँ। अगर मेरा उपचार भी आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर